इन्फो इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सभी का स्वागत है। आज ये हमारे पास में एलजी का कलर टीवी है। इसमें ये ऐसी लगा हुआ है। ये 1 मिनट आपको दिखा देता हूँ। मैं आपको दिखाई देता हो तो TDA 2006 ये ऐसी लगी हुई है इसके अंदर। 1 मिनट दिखाई देता हो तो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें नहीं दिखाई दे रही है। ये TDA 2006 है। ये IC का नंबर है, आपको दिखाई दे रही है। इसमें साउंड की प्रॉब्लम है। मैं सप्लाई आपको चेक करवा देता हूँ एक बार। सप्लाई कितनी क्या आ रही है, आप ये मीटर पे ध्यान रखना। आप ये नेगेटिव और पॉजिटिव है, उल्टा लगा दिया। ये नेगेटिव और पॉजिटिव ये सप्लाई आ रही है। तो यहाँ से सप्लाई देके यहाँ पे कभी कभी हाथ लगाने से ये आवाज़ आ रही है। देखना आप, ये देखो हल्की सी आवाज़ आ रही है। इसका मतलब यहाँ पे कोई न कोई समस्या है। ऑडियो इनपुट हो रहा है लेकिन आउटपुट नहीं हो रहा है। एक बार इसको यहाँ से रनिंग चेक कर लेते हैं। ये सप्लाई बराबर आ रही है। यहाँ से देखेंगे यहाँ तक आ रही है। यहाँ से ये रेस्टेंट लगी हुई है, देखिए यहाँ नहीं आ रही है। इसका मतलब यहाँ से 1 2 ये तीनों रेस्टेंट इसके साथ में लगी हुई है। यहाँ पे भी नहीं है सप्लाई। ये नहीं, इसके नेगेटिव और पॉजिटिव के अंदर सप्लाई आएगी तभी ऑन होगा। तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम दिख रहा है मेरे को। देखो ये सप्लाई आ रही है लेकिन ये रेस्टेंट के थ्रू यहाँ जा रही है। यहाँ जाएगी, उसके बाद में ये 2 सेक्शन है। ये 2 देखो, यहाँ पे एक ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। ट्रांजिस्टर के ऊपर ही एक बार मैं बॉक्सिंग कर लेता हूँ ताकि आपको सही जानकारी लग सके। सप्लाई चालू है। एक बार वापस चेक करना, देखना ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है। यहाँ से सप्लाई देखो यहाँ नहीं आ रही है। इसका मतलब यहाँ रेस्टेंट है या इसके अंदर कोई प्रॉब्लम है। ये इन तीनों में से कोई न कोई प्रॉब्लम ज़रूर है। इसको एक बार कितने क्या लगा हुआ चेक कर लेते हैं। इस बार मैं इसको आउट कर लेता हूँ। यहाँ पे देखो ये 3 रेस्टेंट है। इसको मीटर से चेक करते हैं कौन सा रेस्टेंट ओपन है। मैं देख रहा हूँ यहाँ पे कितना है, ब्राउन ब्लैक और पीला कलर का, ये येलो कलर का ये रेस्टेंट है। 3 कलर है। आपको एक बार चेकआउट करवा लेता हूँ कितने की वैल्यू आ रही है। यानी 100 के का ये रनिंग आ रहा है। यहाँ नहीं आ रही है। इसकी मेन आगे वाली रेस्टेंट गई हुई है। इसको एक बार बाहर निकाल देता हूँ, मैं तो चेक करवा लेता हूँ। ये रेस्टेंट आपको दिखा देता हूँ कैसी रेस्टेंट है। ये रेस्टेंट है, ये तीनों रेस्टेंट लगी हुई है। ये देखिए आराम से, यहाँ पे ये तीनों रेस्टेंट लगी हुई है, 1 2 और 3। यहाँ पे प्रॉब्लम है, इसको चेक करेंगे। पहले मैं बाहर निकाल देता हूँ फिर आपको चेक करूँगा। आप इसको शोल्डर विक से आराम से बाहर निकाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और पिन टूटे नहीं, इस बात का ध्यान रखें। नए टेक्नीशियन विशेष कर ध्यान रखें आप
जब भी इलेक्ट्रॉनिक्स का काम करते टाइम आप सेफ्टी भी बरते, साथ में इलेक्ट्रिक का काम करते हो, साथ में इसको जहाँ भी पार्ट्स का ये भी ध्यान रखें पिन टूटे नहीं। इसको बाहर निकाल के चेक करेंगे अभी। इसको मीटर के ऊपर ध्यान रखें आप, क्या रीडिंग बता रही है। ये देखो रीडिंग नहीं बता रही है, इसका मतलब ये ख़राब है। ये सॉके का रेस्टन है, ये देखो। आज भारत का चंद्रयान मिशन आज सफल हुआ है। आप सभी को भी बहुत सारी बधाई, और हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े सभी को बहुत बहुत बधाई। एक बार चेक कर लेते हैं, इसके आपको समझ मिलेगी इसके बारे में। साउंड आ गई है, इसका मतलब ये रेस्टन ही ख़राब थी। अगर आपने सब्सक्रिप्शन नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्रिप्शन जरूर करें और घंटी पे क्लिक जरूर करें, ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक आप पहुँचे। और साथ में वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको सही जानकारी लगेगी। न्यू टेक्नीशियन के लिए ये काफ़ी उपयोगी है। आपको भी कभी समस्या आए तो इस बारे में जानकारी है। ये सेट ऑन हो गया, इसकी एक बार सप्लाई चेक कर लेते हैं, वापस आपको चेक करवा देता हूँ। ये देखो 28 वोल्ट है, साथ में ये सप्लाई ये सप्लाई 28 वोल्ट है। ये इनपुट वोल्ट है, इसकी प्लस और माइनस दोनों आती है। और साथ में ये देखो इसके पोल पे चेक करेंगे तो आप वोल्ट आपको मिलेगा। इनपुट के साथ में बीच में ग्राउंड है और वापस से आउटपुट है। और ये आगे देखते हैं इसकी सप्लाई। यहाँ भी आप वोल्टेज मिल रहे हैं। ये इनपुट सप्लाई है और ये आउट सेक्शन की है। ये आउटपुट यहाँ से हो रही है। ये आपको सीधा सा ये दिख रहा है, ये वोल्टेज आप अपने हिसाब से एक बार चेकआउट कर लेना। ये सप्लाई आपको सभी आईसी के पोर्ट पे मिलेगी। एक रेस्टेंट का ही कारण था जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हुई है, दूसरा कोई कारण नहीं था। एक सॉकेट का रेस्टेंट लगा हुआ था, वो रेस्टेंट मिस्टेक हो गई थी। एक्चुअली इसके अंदर हुआ क्या था, साउंड बंद होने का कारण था कि एसटीआर ख़राब हो गया था इसका। उसके बाद में रिपेयर करने के बाद में फिर चेक किया तो इसका साउंड नहीं आ रहा था। आप भी इस तरह से चेक करके आप खुद पता लगा सकते हो कि कैसा क्या है। आपके पास में अगर ये आईसी नहीं हो तो आप एक्विवेलेंट आईसी भी लगा सकते हैं। शायद 20-30 इसके अंदर लगती है। सेमी इसके आउटपुट है, या सेमी है इसकी पिन आउट, और ये मैंने लगाई है। अगर आपको समस्या हो तो भविष्य में भी आप इस बात का ध्यान रखें। इसके ऊपर ये देखो छोटा सा स्पीकर लगाया है मैं, यह छोटी सी चाहिए, इसके साथ में लगा के चेक किया था। इसका ऐसे कुछ आउटपुट होगा इसका जो मेन डाटा देखा था वो 12 वोल्ट के ऊपर ऑपरेट का बताया था, लेकिन यहाँ पे 27-28 वोल्ट आता है। मैंने यहाँ पे खाली सिर्फ ये रेस्टन जाने की वजह से ये प्रॉब्लम हुई थी। उसके बाद में मैंने ये रेस्टन डाल दिए, ये 100K का एक रेस्टन डाला है। उसके बाद में ये प्रॉब्लम सॉल्व आउट हो गई है। अगर आपको भी ऐसा कोई समस्या आए तो आप भी इसको ये रिपेयर कर सकते हो। अगर सब्सक्रिप्शन नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्रिप्शन जरूर करें। ये सेट कंप्लीट है। ये इसकी आवाज़ आ रही है देखो। ये LG का पोर्टेबल टीवी है 14 इंच का। आप इतने टाइम आप हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। अगर सब्सक्रिप्शन नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्रिप्शन जरूर करें और पुनः खूब खूब आभार।